अब यहाँ पे मैंने बहुत सही डिसीजन लिया, मैं उस बंदे को पूरा फिनिश करने वाला था, लेकिन फिर मैंने सोचा बहुत हेल्थ लो है मेरी, कहीं से बंदा आ गया ना दिक्कत हो जाएगी, और तभी के तभी बंदा आ गया। मतलब पहली बार, मतलब मेरी प्रेडिक्शन पहली बार नहीं, बहुत कम ही सही निकलती है, लेकिन चलो निकल गई सही। अब इन बंदों की चलो कहानी खत्म हो जाती है। अब देखो मुझे कुछ देर बाद जोन में भी जाना था, और मुझे यहाँ पे एक ऑफलाइन प्लेयर दिखता है, और जरा देखना इतनी गोली